आज के इस अंक में हम बात करेंगे खांसी को लेकर। वैसे खांसी तो कई प्रकार की होती हैं, हमें चलते फिरते भी नॉर्मल कभी कभी खांसी रहती है, प्रदूषण से रहती है। लेकिन कुछ ऐसी खांसी होती हैं जिनको बहुत भयंकर माना जाता है, जैसे काली खांसी। ये खांसी इस तरीके की होती है, कभी कभी ये देखा गया है अगर हमने सही समय पर ध्यान नहीं दिया तो ये जानलेवा भी हो जाती है। क्या कारण है ऐसी काली खांसी का? देखिए, काली खांसी में बलगम नहीं होता। जैसे कौवा कड़ा कड़ा करता है, ऐसे ठक ठक आवाज़ आती है। और जब ये खांसी उठ जाती है तो आँखों से पानी भी गिरना शुरू होता है, चेहरा लाल हो जाता है और पेट में आंतें दुखने लगती हैं। इतना भयंकर रोग है इसका, काली खांसी का। और ये काली खांसी यदि किसी को एक को हो जाती है तो ये भी छुआछूत का रोग है, तो परिवार के जितने भी सदस्य हैं सबको घेर लेती है। इसके उपचार में बहुत भिन्नता है। जो बलगम वाली खांसी के उपचार हैं और इसके उपचार हैं, ये ज़मीन आसमान का अंतर है। और ऐसे काली खांसी के तो हमारे पास सैकड़ों नुस्खे, परंतु जो अभी मैं टीवी के माध्यम से आपको बताने जा रहा हूँ, ये है आम का, जो चूस करके जो इसकी गुठली होती है, इसके ऊपर रेशे होते हैं, जैसे सिर में बाल होते हैं ऐसे रेशे होते हैं। चूसू आम बोलते हैं इसको। देसी आम होते हैं ये, कलमी नहीं होता है। कलमी आम में कभी भी रेशा नहीं मिलेगा, उसमें रस ही रस मिलेगा। आप आम चूपने के बाद उस गुठली को धो करके और इसको सूखने दें। सूखने के बाद चाकू से या कैंची से जितने भी इसके अंदर रवे हैं, ये बाल हैं, ये सारे काट के इकट्ठे कर लें। जैसे कि आपके पास किलो 1.5 किलो बाल इसके आम की गुठली के हो जाते हैं, तो इनको सूखने के बाद किसी भी ऐसे बर्तन में डालें, चाहे तसले में डालें, चाहे परात में डालें, चाहे बाल्टी में डालें, उसमें आग लगा के ये बिल्कुल जल जाए। अब इस राख को कपड़े से छान करके सुरक्षित रख लें। अब इसमें कोई किसी किस्म का साइड इफेक्ट नहीं, चाहे आपके पास से 50 साल भी पड़ी रहे। जब भी किसी को काली खांसी हो जाए तो इसमें से ग्राम 1.5 ग्राम राख ले करके 1 चम्मच शहद में मिला के और 3 बूंद उसके अंदर लहसुन के रस की मिला के उस रोगी को चटा दें जिसको भयंकर खांसी है। जैसे इस राख को, शहद को और लहसुन की 3-4 बूंदों को रोगी चूसेगा जीभ पे रख के, खांसी तो उसके ऐसे समाप्त हो जाएगी जैसे जलती अग्नि में पानी डाल के अग्नि शांत होती है। परंतु एक क्रिया आपको हर 2.5-3 घंटे बाद एक खुराक लेनी पड़ेगी। परंतु एक खुराक में 1.5 ग्राम से ज़्यादा राख नहीं होनी चाहिए। शहद का 1 ही चम्मच चाहिए, 3 बूंद से ज़्यादा लहसुन का रस नहीं डालना, बस इतनी खुराक है। फिर यदि आपको प्यास लगे तो ऊपर से गर्म पानी पी सकते हैं, परंतु 1 गिलास पानी पीने में आपको 15 मिनट का समय लेना पड़ेगा। और यदि दूध पीना है, दूध पीने को मन कर रहा है, तो गाय का या बकरी का पीना, ये लोहे की भैंस का दूध या भैंस का दूध नहीं पीना है, नहीं तो आपको पूर्ण लाभ नहीं होगा। गाय का, बकरी का दूध जितना चाहे उतना पी सकते हैं। काली खांसी ऐसे समाप्त होती है जैसे कूड़े कट कर के ढेर को माचिस की तिल्ली जला के समाप्त करती है। और ये 3-4 दिन से ज़्यादा नहीं खानी पड़ती, उसी में पूर्ण लाभ हो जाता है। काली खांसी में सांस की नाली में जैसे पाँव में ब्याई फटती है, ऐसे दरार आ जाती है। उस दरार में जब भी आप सांस लेते, ऑक्सीजन जाके उससे रगड़ा खाती है, तो उसमें फिर खांसने के लिए मजबूर हो जाते हैं। खांसने से उसमें थोड़ी सी हल्की बलगम आके, उसमें नरमाई आके वो बंद हो जाती है, थोड़ी राहत मिलती है। परंतु जैसे फिर ऑक्सीजन की दोबारा रगड़ लगती है, फिर भयंकर उठ जाती है। और आम का, जटाओं का
जली हुई राख, शहद और लहसुन का रस, इसको ऐसे समाप्त करता है जैसे कूड़े करकट के ढेर को माचिस की तिल्ली जलाकर समाप्त करती है। शहद, लहसुन और राख जहाँ पे आपके अंदर ये दरार है, इसको ऐसे भरते हैं जैसे रोड के गड्ढे को दाएं बाएं की मिट्टी लेके रोड का मजदूर उसको बराबर करके गाड़ी का जंप समाप्त हो जाता है, ऐसे उसके अंदर चली जाती है जो ब्याई फटी है, और उसके ऊपर से जो ऑक्सीजन जाती है उसके अंदर किसी किस्म का उसका साइड इफेक्ट नहीं पड़ता और आपकी काली खांसी समाप्त हो